फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने मोबाइल में फ़ोन करते हैं किसी को तो आवाज़ नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने मोबाइल में फ़ोन करते हैं किसी को, फ़ोन पे बात करते हैं तो आवाज़ जो है नहीं आती है, ठीक है? तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना ये है, सबसे पहले अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, आपको अपने है ना मोबाइल फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको है ना नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको यहाँ पे ना नीचे आना है। इसमें आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, क्लियर कैच, ठीक है? तो आपका नीचे कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाता है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण आवाज नहीं आती है। तो ध्यान रखिएगा, मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना ये ऑप्शन मिलता है, इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?